अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू मुक़द्दस वाज़वानस मज़ खुश आमदीद। आज बनाओ डबल चॉइस चीज़स बनाओ ब्रेड चीज़ स्नैक्स। आज हम एक नई डिश बनाएंगे, ब्रेड चीज़ और स्नैक्स। चलो इस रेसिपी को हम शुरू करते हैं। ये साथ ही हमने थोड़ा सा ये धनिया ले लिया, सब्ज़ धनिया। अब आप देख रहे हैं आपके सामने काट के मैंने रखा है। प्याज दरमियाना साइज़ का आधा प्याज हमने ले लिया। साथ ही ये जिसको हम सब्ज़ प्याज कहते हैं, ये हमने इसके साथ हरी मिर्च छोटा छोटा करके बारीक करके काटेंगे हम। इस तरह हमने इसको बारीक करना है। प्याज को हमने बारीक बारीक काट लिया है। इसी तरह जो है ना, अब दूसरा ये हरा प्याज है, इसको हम बारीक बारीक काटेंगे। साथ ही हमने मिर्चें भी इसके साथ रख ली, इकट्ठे काट देंगे। बिल्कुल इसी तरह हम काटते हैं इसको। अच्छा, ये हमने चीज़ के 2 स्लाइसें ली है, इसको हम ग्रेट करेंगे। ठीक है, बिल्कुल बारीक बारीक सा हम इसको करेंगे। ये देखिए, चीज़ को हमने श्रेड कर दिया। प्याज, धनिया और हरी मिर्च को हमने बारीक काट दिया है। ये आलू हमने बॉईल करके रखे। इस तरह हमने इनको छीलना है। ये देखें, बिल्कुल आसान से उतर जाता है छिलका इसका। ये सारे आलू हमने छील लिए, बिल्कुल मैश करेंगे। इस तरह आपने इनको मैश करना है। ये देखिए, आलू बिल्कुल मैश हो गया। आधी चम्मच हम डालेंगे सुरख मिर्च, आधी चम्मच डालेंगे दल की हुई मिर्च, आधी चम्मच हम इसमें मसाला डालेंगे गरम मसाला, आधी चम्मच हम डालेंगे पीसी हुई धनिया इसके अंदर, आधी चम्मच इसके अंदर डालेंगे चाट मसाला, एक चम्मच हम इसके अंदर डालेंगे नमक। ये आ गया प्याज और धनिया जो चॉप किया था हमने। साथ इसके अंदर मिर्चें थी, सब्ज़ प्याज, चॉप किया हुआ प्याज जाएगा इसके अंदर। साथ ही जो हमने चीज़ लिया था, इसके अंदर चीज़ डालेंगे हम। बिल्कुल इसको आटे की तरह हम गूंदेंगे, इस तरह हम आटा गूंदते हैं। ये सारा हमने मिक्स कर दिया। ये ब्रेड ले लिया हमने, इसको साइडों से हम काटेंगे। चारों साइडों से हमने इसको काटना है इस तरह। ये हमने इसको बिल्कुल साइडों से काट लिया। अब हम इसको थोड़ा सा पानी लगा लेंगे। इस तरह आपने पानी लगाना है। अब ये जो मसाला हमने बनाया है, इसके अंदर हम इस तरह मसाला बनाएंगे। अब हमने इसको गोल गोल सा बनाना है। ये देखें, ये बिल्कुल हम इसको गोल बनाएंगे, ये इस तरह। अब हम इनको फ्राई करेंगे। एक साइड ये फ्राई हो चुका है, अब हम इसको उल्टाएंगे। ये देखें, ये फ्राई हो चुका है। ये देखें जी, माशाल्लाह, ये हमारे ब्रेड चीज़ स्नैक्स हमारे तैयार हो गए। कितने ज़बरदस्त बने हैं। आपने इस रेसिपी को ट्राई करना है और मुझे बताना है कैसी बनी है, कैसी लगी आपको। और जो हमारे चैनल में नए अगर देखने वाले हैं, उनसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना भूलना नहीं। वो आपकी तरफ से प्यार होता है। शुक्रिया।